सैलानी को डराए। हाथी का प्रहार कितना जोरदार। हाथी के सामने जंगल का राजा भी लाचार। दार के सामने हाथी आया, सैलानी का जी घबराए। गाड़ी में सवार होकर सैलानियों की टोली सफारी में गजराज का दीदार करने पहुंची, लेकिन हाथी खुद सैलानियों तक पहुंच गया और हाथी को ठीक सामने देखकर सैलानियों की हालत खराब हो गई। हाथी ने सैलानियों की गाड़ी पर ही हमला बोल दिया। ये हाथी बेहद गुस्से में गाड़ी में सवार सैलानियों की टोली हाथी के वीडियो को बना रही थी। तभी एक हाथी का गुस्सा भड़क उठा, वो सैलानियों की गाड़ी पर ही हमलावर हो गया। ताकतवर हाथी अपने सिर से सैलानियों की गाड़ी को पीछे की ओर खींचने लगा। हाथी बेहद गुस्से में नजर आ रहा था। उसकी जोरदार चिंगार से ये बात साफ तौर पर साबित भी हो रही थी। अच्छी बात यह रही कि हाथी के जोरदार हमले में किसी भी सैलानी को चोट नहीं आई। थोड़ी देर तक हाथी सैलानियों की गाड़ी पर अपना गुस्सा उतारता रहा। यहाँ एक कपल आराम फरमा रहा है, सामने पानी मौजूद है और वहां से हाथियों का काफिला गुजर रहा था। अब जब हाथियों के काफिले को पानी नजर आ गया, तब भला वो खुद को कैसे रोक पाते। हाथी चुपचाप पानी पीते रहे और फिर जब हाथियों का पेट भर जाता है, तब वो चुपचाप वहां से खिसक। हाथियों की एक खासियत होती है कि वो अपने आने जाने के लिए हमेशा एक ही रास्ते का इस्तेमाल करते हैं। हाथियों का दिमाग तेज होने के साथ ही उनकी याददाश्त भी काफी तेज होती है। हाथी अपनी इसी खासियत का इस्तेमाल अपने जीवन में भी करते हैं। अब जब हाईवे पर हाथियों का काफिला गुजर रहा हो, तो भला किसकी हिम्मत जो सड़क पार करने की सोची। हाथियों का काफिला देखकर सड़क के दोनों तरफ की ट्रैफिक पर ब्रेक लग गया और लोगों ने हाथियों के काफिले को अपने कैमरे में कैद करना शुरू कर दिया।